الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم جميعا ورحمة الله. الحمد لله آج حكمت نمبر 28 کی زیارت اور اپنی زبان اپنے دل کو منور کرنا ہے. کتنا یہ سوچ کے لطف آتا ہے کہ یہی الفاظ امام العارفین علیہ السلام کی لسان اقدس سے جاری ہوئے اور وہی الفاظ ہم الحمدللہ اپنی زبان اور اپنی دل پر جاری کر رہے ہیں. وہ کیا ہے؟ افضل الزہد اخفاء الزہد. زہد کے بارے میں بہت ہی زیادہ حسین مطالب آپ کو نہج البلاغہ میں ملیں گے. زہد آج مولا امیر المومنین, آپ سوچے گویا امام علی آپ سے بات کر رہے اور کہہ رہے کہ افضل ترین زہد. خود زہد خود اتنا پیارا ہے, سمپلسٹی, اتنا حسین لباس ہے جو چن چن کے پروردگار عالم کچھ خاص خاص لوگوں کو دیتا ہے. پتہ ہے کیا فضیلت ہے زہد کی؟ ثمرۃ الدین الزہد, عون الدین الزہد, اصل الدین الزہد, اساس الیقین الزہد, مفتاح الباب الاخرہ الزہد, فاتخذ نبیا الا زاہدا. عجیب عجیب فضائل زہد پر. جس طرح یاد ہے میں نے آپ سے کہا تھا طول العمل, لمبی لمبی جو ڈیزائرز ہیں, آرزوئیں ہیں, اس پر اتنی زیادہ حدیثیں کہ پڑھ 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 کے انسان روتا جاتا ہے اور اس قربت کو احساس کرتا ہے اہل بیت سے اور اس پیغام کی اہمیت کو, اور پھر اپنی اس سستی اور غفلت پر روتا ہے. یہی میرا انداز تھا جب میں زہد کے چیپٹرز کو کھولتی ہوں. یا خدا, زہد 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 دین کا پھل ہے, زہد دین کا بہترین مددگار ہے, زہد جو ہے دین کی اساس ہے, زہد یقین کے لیے بہترین راستہ ہے, زہد آخرت کے دروازوں کو کھولنے والی حسین سی چابی ہے, کی ہے. زہد وہ صفت ہے کہ پروردگار عالم نے کس کو دی؟ کسی نبی کو نبی نہیں بنایا, مگر یہ کہ زہد کا لباس اسے دیا. واو, ایسا حسین زہد. میں آپ کو ایک ہوم ورک بھی دینا چاہوں گی زہد کے بارے میں. ایک سینگ ہم پہلے کر چکے ہیں, ایک حصہ اس کا تھا. مجھے بتائیے کہ وہ کون سی حکمت تھی جو ہم کر چکے ہیں. نمبر ون. نمبر ٹو, دعائے ندبہ میں زہد کی ایک عظیم عظیم فضیلت اور اس کے بارے میں باتیں ہو رہی ہیں. وہ ضرور ضرور انشاءاللہ آپ دیکھیے گا, مزہ آئے گا آپ کو کہ زہد کتنا اہم ہے ہمارے لیے, کتنا پیارا لباس ہے. اگر آپ کو یاد ہو مجھے وہ حدیث بہت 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 پسند ہے کہ افضل البشر سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سید الائمہ سے کہہ رہے کہ تو اتنا پیارا ہے, میرے الفاظ میں اتنا حسین ہے, لیکن تجھے اور حسن دینے کے لیے, زینت دینے کے لیے پروردگار عالم نے ایک لباس بنایا اور وہ لباس لباس زہد ہے. اے علی کے چاہنے والوں, اے نہج البلاغہ کی زیارت کرنے والوں, اے امام علی کے شاگردوں, ہم سب کے سب جتنا اچھا سے اچھا اس کانسیپٹ کو سمجھنے کی کوشش کرے کہ اصل میں زہد ہے کیا, تاکہ ہمیں افضل الزہد کی خبر ہو جس کی خبر مولا ہمیں دینا چاہ رہے. اس کی فضیلت کیا ہے, کیوں اتنی تاکید ہے, کیوں یہ ہے کیا زہد؟ زہد کا دار و مدار, زہد کی جگہ, زہد کا جس سے کام ہے وہ دل و دماغ ہے, وہ ظاہر نہیں ہے. وہ دیوار, کپڑا, آپ کی کار, آپ کا ہاؤس, آپ کی بلانگنگ صرف نہیں ہے, بلکہ جو سب سے بڑی چیز آپ کے پاس ہے وہ آپ کا دل و دماغ, آپ کا ہارٹ, آپ کا دل. سمپلسٹی لائز ان دا ہارٹ, ناٹ اونلی ان یو نو دا اسٹف اینڈ دا تھنگز اینڈ دا بلانگنگز. اصل چیز وہ ہے. کیوں؟ دیکھیے بات یہ ہو رہی ہے کہ آپ نے اپنا دل دینا ہے
दिमाग देना है, एनर्जी और वक्त और शौक और ज़ोक और रग़बत को देना है अल्लाह के लिए। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम बहुत प्यारा फरमाते हैं कि इज़ा अरादा अल्लाहु बिअब्दिन खैरा ज़हदहु फिद दुनिया। अगर आप मेरे साथ साथ हैं तो यू हैव सीन दैट सो मेनी टाइम्स आई एम जस्ट मेंशनिंग दीज कैटेगरी ऑफ अहादीस जो यूं तकरीबन स्टार्ट हो रहे हैं कि इज़ा अरादा अल्लाहु बिअब्दिन खैरा, या जब अल्लाह किसी बंदे के साथ एक स्पेशल डीलिंग बहुत भलाई करना चाहता है तो फिर उसको जाहिद बना देता है, उसकी दुनिया उसकी नज़र में दुनिया को बहुत ही लो, दुनिया यानी वो चीज़ें जो अल्लाह से आपको दूर कर दे, यानी सिर्फ और सिर्फ इसी वर्ल्डली लाइफ जो है उसको इतना बड़ा नहीं बनाता। कितना बड़ा करम है परवरदिगार आलम का, यानी वो लिबास आपको देता है जो लिबास अंबिया के लिए डिज़ाइन किया गया है। वो फ़क़ाहु फ़िद्दीन व बस्सरहु उयूबहा, नंबर टू उसको दीन के बारे में एक नूर एक शौक़ देता है जैसे आप लोगों को है, तभी तो आप सब इतना अपना कीमती वक्त जो है वो नहजुल बलागा को दे रहे हैं और हक भी यही बनता है। और फिर कहा उसको उसके अयूब उसकी जो बुराइयां हैं उसके बारे में उसको बसीरत दे देता है कि उसको बुराइयां नज़र आने लगती है। बस अल्लाह जिसे पसंद करता है उसको एक बहुत ही प्यारा लिबास जोहद का देता है, ठीक है, सिंप्लिसिटी का, डिटैचमेंट का, उसके दिल को फारिग कर देता है ताकि वो इस दिल को दे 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 अल्लाह के लिए। इसलिए मैं कहती हूँ ज़ोहद के इतने फ़ायदे हैं, इतने फ़ायदे हैं, इतने फ़ायदे अहादीस में कि दिल नहीं चाहता इससे दूर रहने को। इसलिए मौला अली ने बार बार इस टॉपिक पर गुफ्तगू की है। एक फ़ायदा ये है हदीस में, अज़्ज़ुहदु फिद दुनिया राहतुल उज़्मा, ज़ोहद दुनिया में एक बहुत ही बड़ी राहत और सुकून लेकर आती है, नंबर वन। नंबर टू बताया गया कि ये दुनिया के मसाइब को आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान कर देती है। ये भी मौला अली अलैहिस्सलाम की हदीस है, आप फरमाते मन सव्वर अल मौत, जो मौत को अपने फ्यूचर को बिल्कुल पिक्चराइज करता रहे, बेना आईने ही उसकी आंखों के सामने वो पिक्चराइज हो, हाँ ना अमरत दुनिया अली, दुनिया के तमाम मुश्किलात मसाइब कमी ज्यादती आना जाना एवरीथिंग इज़ इजी, जिसके सामने ये मसलन विजन होता है कि उसने ओलंपिक्स में जाना है और गोल्ड जो है लेना है, गोल्ड मेडलिस्ट बनना है, तो वो कहता है अगर मुझे जितना भी आप एक्सरसाइजेस और मुझे प्रैक्टिस करना पड़े आई लव इट, हर चीज़ आसान हो जाती है क्योंकि उसका विजन इतना ज़्यादा क्लियर होता है तो वो डिटैच हो जाता है, वो फिर सोना खाना और सिर्फ गपशप बातें इसको इतना परेशान नहीं होता। जैसे लोग परेशान होते उफ तो बा हम कैसे मसलन रोज़ा रखें, कैसे हिजाब करें, कैसे गीबत ना करें, ये बातें सूट ही नहीं करती हमें अगर हमारे अंदर ज़ोहद हो। और फिर तीसरा फ़ायदा ये कि शरह सदर मिलता है, ये इतना प्यारा लिबास है, बाकायदा हदीस में है कि इन नूर इज़ा वक़ा फिल क़ल्ब इन शरह, जब नूर दिल में आ जाए तो शरह शरह यानी खुल जाता है ये दिल। या रसूल अल्लाह पूछा गया कि फिर उसकी अलामत क्या है, तो अलामत ये बताई अत्तजाफी अन दार अल गुरूर वल इनाबा इला दार अल खुलूद, जिसके दिल में शरह सदर आ जाए नूर आ जाए उसकी साइन उसके इंडिकेटर्स ये है कि वो खुद ब खुद जो है उसको तजाफी करता है। सूरह सजदा की आयत नंबर 16 में है, जैसे ही आपका अलार्म बजे और आप जागने लगे और आपको थोड़ा सा शैतान जो है वो बहका रहा हो कि यू कैन गेट अप आफ्टर अ मिनट और 5 मिनट्स, तो फौरन इस आयत को पढ़े वो तजाफा जो अनिल मजाज जुनूबहुम, जो अपने आप को अलग कर देते हैं बिस्तरों से, दूर कर देना तजाफा, जो शब ज़िफ़ाफ़ है अमीर अलमोमिनीन अलैहिस्सलाम और फातिमा तुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, जनाब ज़हरा की शान में ये आयत नाजिल हुई है। तो जब आप बिस्तर को अलग बिस्तर से आप
अपने करवट बदलते और उठना चाहते हो नमाज शब के लिए, नमाज सुबह के लिए, उसको भी खुदा देख रहा है। तो तत्तजाफा, ये लफ्ज़ इससे प्यार करें, मोहब्बत करें। और यहाँ पर भी बताया गया है कि तत्तजाफी अन दारिल गुरूर, वो जाहिदाना जिंदगी गुजारते हैं, ये जो धोखा दे रहा है, ये जो करप्ट है दुनिया, ये जो आपको अजीब व गरीब ख्याली दुनिया में लेके जा रहा है, उससे वो दूरी अख्तियार करते हैं, जाहिदाना जिंदगी गुजारते हैं। और पांचवी, चौथी या पांचवी जो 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 सिफत और फ़ायदा है अहले ज़ोहद वालों का, वो ये है कि उन पर एक ख़ास रहमत नाजिल होती है और उनका दिल अहले बैत की मोहब्बत से ऐसा भर, खचा खच भर जाता है। क्यों? क्योंकि खाली जगह होती है ना, अदरवाइज तो जगह ही नहीं है। सारा दिन यही सोच रहे, अच्छा आप क्या करना है, ये करना है, वो करना है, इसने ये कहा, उसने वो कहा, उसको ये दिखाना है, उसको वो दिखाना है, ओहो ये ओकेजन है, वो ओकेजन है, पता नहीं क्या है क्या है। देखें उह दुआए अबू हमजा सोमाली, या खुदा परवरदिगारा, ऐसी दुआओं से हमें हमें मानूस फरमा दे जिसमें यूं हमें सिखाया गया है कि इलाही अल्लाहुम्मा खरिज हुब्बद दुनिया मिन कल्बी वज्मा बैनी व बैन मुहम्मद अल मुस्तफा व आलिही अल अखियार। देखिए, दुनिया को निकालो ताकि मैं और मोहम्मद और आले मोहम्मद आपस में जमा हो जाए। ये जी जगह बनाओ ना, फरागत लेकर आओ ना, ये फारिग आपको आज़ाद बनाने के लिए है। लिहाजा हदीस फिर कह रही है, बहुत बहुत सी हदीसें मेरे, चूंकि मैं दो तीन आपको बता रही, पता है मैंने कितने पेज लिखे, वाओ लिखती जा रही थी और बस एक अजीब सी मज़े की दुनिया। और मैंने कहा बस कुछ तो सुना दूँ, इतने हज़ारों में से कुछ एक पाँच छः तो हम सुना दें ना, कितना मज़ा आता है। अपनी बातें ना करें और मासूमिन की बातें करें। आई होप आप लोग परेशान ना हो रहेंगे, इज़ टू मच, यू नो वाई शी इज़ जस्ट यू नो कॉन्स्टेंटली गिविंग अस सो मेनी हदीस। इंशाल्लाह कि आपको बोरिंग ना लग रहा हो। देखो ये हदीस अज़्ज़ुहदु शीमतुल मुत्तकीन, मुझे तो प्यारा लगता है, मेरे पास अल्फाज नहीं। वसजीयतुल अवाबीन, जुहद एक स्टाइल है, एक अंदाज है मुत्तकियों का, बड़ा हसीन सा अंदाज है, ज़ाहिरन सिंपल है लेकिन इसी सिंपलिसिटी के ऊपर क्या फख्र कर रहा है परवरदिगार आलम। कह रहे मेरे जो बड़े मुत्तकी, जो बड़े लीड क्लास वाले होते हैं, वो सबसे ज़्यादा सिंपल होते हैं, वो डिटैच होते हैं, वो आज़ाद होते हैं, वो राहतीबे होते हैं, वो रहमतों में गर्क होते हैं। मुत्तकीन का हसीन अंदाज, अवाबीन का एक स्टाइल, सीरत, रफ्तार, किरदार। अवाबीन कौन है? जो कॉन्स्टेंटली बार बार पलट पलट के अपने माशूक, अपने माबूद, अपने मतलूब, अपनी मंजिल, अपने रब की जानिब जाते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? अवाबीन कहा जाता है। तो अभी यहाँ ये बताया जा रहा है कि ये जो जोहद है ना, ये जोहद दो तरह की हो सकती है। एक बिल्कुल वाज़े ऑब्वियस है, एवरीवन कैन फील इट, वाओ शी और ही इज ज़ाहिर। और बाज़ जोहद जो वो मख्फी होते, हिडन होते, समझ भी नहीं आता। फॉर एग्जांपल आपने, आप अगर एतकाफ़ के लिए चले गए, ज़ियारत के लिए चले गए, आपने अगर रोज़ा रखा है, आपने अगर हिजरत की अल्लाह के रास्ते में, सो एवरीवन नोज, वाओ शी इज ज़ाहिद, यू नो शी हैज डन सच अ बिग स्टेप। आप मस्जिद में जाते हो, एवरीवन से इल्तिमास से दुआ, यू आर गोइंग टू करबला, इल्तिमास से दुआ फॉर एग्जांपल। लेकिन अगर आप बाजार में जाते हो, अगर आप बिजनेस करते हो, अगर आप वही काम करते हो जो सब लोग कर रहे हैं, अगर आप शादी कर रहे हो, अगर आप जो है वो खाना खा रहे हो, अगर आप अच्छे लिबास पहन रहे हो, सो नो वन से ओ बिकॉज यू आर गोइंग टू बाजार फॉर योर बिजनेस, इल्तिमास से दुआ, नहीं लोगेंगे, ये तो वही काम है जो हम भी करते। लेकिन क्या कहना, आपका दिल जाहिदाना है, आप बिजनेस कर रहे हो। मुझे सूरह नूर की आयत इतनी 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 ज़्यादा पसंद है, ورجال يا لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله, क्या कहना उन इंसानों का। वो है इंसान, वो है जाहिद जो बेअ फरूश हो, यू नो बिजनेस और डीलिंग करते हैं, लेकिन उनकी ये डीलिंग लोगों के साथ उन्हें अल्लाह से हरगिज़ दूर नहीं करती। वो कभी इतना अटैच नहीं हो जाते, परेशान नहीं हो जाते इस दुनिया के लिए। क्या ये ज़ुहद है? इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम बाकायदा हदीस में तज़य्यना लिन्नास, लोगों की खातिर बहुत अच्छे कपड़े पहनते थे, ठीक है, खुद घर में एक हसीर चटाई, यू नो सिंपल सा आपका रग होता था, लेकिन लोगों के साथ जब जब सोसाइटी में होते तो अच्छे रग पर भी बैठ जाते थे।
ये क्या है, ये ज़ोहद खफी इमाम रवा है। ये लोगों को नहीं समझ में आ, लोग कह रहे हैं अच्छा इमाम अली अलैहिस्सलाम जो है वो 25 ईयर्स जो आप खामोश रहे, आपने ज़ाहरी खिलाफत नहीं की, वो ज़ोहद है जो वाज़े है, सबको समझ में आ रहा है। लेकिन जब तकरीबन 5 ईयर्स तक जो आप हुकूमत की सीट पर बैठे, वो ज़ोहद आश्कार है, सबको पता चल रहा है, आश्कार नहीं है, आश्कार है, यानी नहीं ज़ोहद खफी है वो। क्यों? क्योंकि लोग समझो हो यू नो ही इज़ द प्रेसिडेंट और खलीफा, बट अंदर से वो किस अंदाज से ज़ाहिदाना ज़िंदगी गुजार रहे वो परवरदिगार आलम जानता है। इमाम बाकर अलैहिस्सलाम कड़कती धूप पे जब आप खेती बाड़ी जब आप फार्म में जो है वो काम कर रहे थे तो लोगों ने कहा ये क्या, ये कितना दुनियादार है, यू नो जब देखो बिजनेस कर रहा है, ये कर रहा है। लोगों को ज़ाहिरन कभी कोई नहीं कहेगा यू नो अगेन कि वाओ यू आर डूइंग इबादत, लोगों को इबादत नहीं लगती, लेकिन इन्नल्लाहा यंज़ुरु इला ला यंज़ुरु इला सुवरिकुम वला अमालिकुम वलाकिन यंज़ुरु इला कुलूबिकुम, अल्लाह आपके कल्ब को देखता है, अमाल को सिर्फ नहीं देखता। हम जाहिर देखते हैं कि ये करबला जा रहा है या ये मस्जिद जा रहा है, कितना खुश नसीब है, लेकिन एक बंदा किचन जा रहा है और बहुत खुश नसीब है, बाजार जा रहा है और बहुत खुश नसीब है, ये पढ़ने पढ़ाने जा रहा है शायद बहुत ज़्यादा खुश नसीब है। लिहाजा हमने अपने अमल को बिल्कुल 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 परवरदिगारे आलम के लिए जो ख़ास कर देना है ना, हो सकता है दुनिया में लोग आपको इतना ना पहचानते हो लेकिन महबूब फ़ी अहले समा आप बन जाते हैं। इसलिए कहा गया है कंसील इट नॉट रिवील इट, इसको छुपा दो और दुनिया से आपका ऐसा कनेक्शन हो। मुझे ये दुआ भी बहुत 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 ज़्यादा पसंद है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम हमारी जान क़ुरबान हो आप पर, आपकी दुआ है अल्लाहुम्मा अरिनि दुनिया कमा अरैतहा सालिहीन मिन इबादिक बारे लहा, मुझे दुनिया को ऐसा ही दिखा जैसा तूने अपने सालिह बंदों को दिखाया है, यानी जो हकीकत है दुनिया की, मेरा रिलेशनशिप दुनिया के साथ ऐसा ही रख जैसा कि तूने अपने खास खास बंदों का रखा है, कि मैं इस दुनिया के फरेब में ना आ जाऊं, इस दुनिया से अटैच ना हो जाऊं। जैसे इमाम अली अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया कि अखरिजु मिन्हा कुलूबकुम कमा अन तखरुजा कबला अन तखरुजा मिन्हा अब्दानकुम, कि इस दुनिया से अपने दिलों को डिटैच कर लो इससे पहले कि तुम्हारे बदन यहाँ से निकल के चले जाए। हमने जाना तो है ही है, बदन यहाँ से चला जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा, इससे पहले दिलों को शिफ्ट कर दो तो कितनी आसानियाँ आ जाएंगी, कितना सुकून मिलेगा। ये आगा दुलाबी का बहुत ही मशहूर जुमला है कि आप कहते एक ऐसा दांत है जो कि मुँह में नहीं है लेकिन वो ऐसा दांत है इतना दर्द कराता है, इसको फौरन निकाल के फेंक देना चाहिए, और वो दांत है लालच का दांत, वो दांत है दुनिया से मोहब्बत दुनिया का दांत, इसको फौरन उखाड़ दो, निकाल लो और इसको अपने अंदर रहने ना दो। कैसे हम ज़ोहद के रास्ते क्या हैं, कैसे हम जाहिद बन सकते हैं? नंबर वन, रिवायात में बताया गया है कि अक्सर जिक्र अल मौत, मौत को बहुत ज़्यादा याद करो, अहज़मकुम अज़हदकुम, मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जो जितना दूरंदीश होगा, जो जितना अपने सही फ्यूचर के पर फोकस होगा, जितना मौत को सामने पिक्चराइज करेगा, वो उतना ज़्यादा डिटैच आज़ाद होकर ज़िंदगी गुजारेगा। ये कितनी अहम पैगाम है हमारे लिए जो मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम दे रहे हैं। और फिर आप देखिए बाकायदा इमाम जाफर सादिक़ अलैहिस्सलाम की हदीस है कि अर्रगबतु फिद दुनिया तूरिसुल हम वल हज़न वज़ुहदु फिद दुनिया राहतुल क़ल्ब वल बदन, या हज़न बदन, बिल्कुल इसको तो ये इतने राइम पर हैं कि आप बच्चों के लिए इन अहादीस को कसीदे की तरीके से पढ़ सकते हैं, जो कि मैं करती हूँ अपने बच्चों के साथ। देखिए अर्रगबतु फिद दुनिया तूरिसुल गम वल हज़न वज़ुहदु फिद दुनिया राहतुल क़ल्ब वल बदन, जितना रगबत आपकी ज़्यादा होगी दुनिया के बारे में उतना ही ज़्यादा गम और हुज़्न बढ़ता जाएगा, जितनी दुनिया से आप डिटैच रहोगे आज़ाद रहोगे राहत क़ल्ब व बदन जो है वो मिलता चला जाएगा। अब हम क्या करें, इमाम अली अलैहिस्सलाम का ही जुमला है कि अत्तज़हुदु युअद्दी इलज़्ज़ुहद, ये अव्वल ज़ुहद अत्तज़हुद। अब क्या करें, दिल में मोहब्बत है दुनिया की, बड़ा दिल चाहता है दिखाने का, शो ऑफ करने का, या पता नहीं मज़ा आता है, तो
आप क्या करो, जाहिदाना जिंदगी गुजारने की कोशिश करो। यानी क्या मतलब, यानी जिस तरह जाहिद लोग होते हैं उस तरह से उनकी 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 तरह बनने की कोई, उनकी कॉपी करो। ये हदीस में है, अभी दिल तो अल्लाह मुकल्लिबल कुलूब है, वो भी लेकर आमाल अपने ठीक करो, आहिस्ता आहिस्ता दिलों को मोड़ने वाला भी वो है। पहले भी हमने ये बातें बताई है ना, पता है आपको कितने कितनी ऐसी इबारतें, अत्तज़की, आप तज़किया पाक नहीं कर सकते हो लेकिन पाक लोगों की तरह बन जाओ, उसको तज़की कहते हैं। इसी तरह है तज़हुद जो यहाँ पे कहा जा रहा है, तहल्लुम है, आपने हल नहीं है, बहुत आपको गुस्सा आता है लेकिन आप तहल्लुम करो, वही हरकतें करो जो हलीम बुर्दबार फॉरबियरेंस वाले करते हैं। तसब्बुर, आपको सब्र नहीं आता लेकिन वैसी हरकतें करो जो साबिरीन करते हैं। तो आहिस्ता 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 आप उस ग्रोह में शामिल हो जाओगे। ये कितना खूबसूरत रास्ता हमें अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने बताया है। और आखिरी जुमला हिकमत नंबर 29 की तरफ जाने से पहले वो ये है कि मौला फरमाते हैं कि कितने कम लोगों के पास ये जोहद है जबकि इसकी अहमियत का सबको पता है। सब कहते हैं ये बहुत अहम है, ज़ोहद प्रेज्ड बाय एवरीवन, या बट नॉट फॉलो बाय एनीवन, कोई इसको फॉलो नहीं करता लेकिन सब इसकी तारीफ करते हैं। इंशाल्लाह परवरदिगार आलम हमें ज़ाहिदीन के लिबास से मुनव्वर फरमाए। अब चलते हैं हिकमत नंबर 29 की तरफ। क्या हसीन पैगाम है, इज़ा कुंता फी अदबार वल मौत फी इकबाल फमा असरअ अल मुल्तका। इस हिकमत में एक बड़े ही अजीब व गरीब मुसाफिर की बातें हो रही हैं, एक बड़ा ही निराला, बड़ा ही डिफरेंट किस्म का सवारी जो राइड पर बैठा हुआ है, खुद चला रहा है। आप सोचिए, एक बंदा है जो स्टीयरिंग के पीछे गाड़ी चला रहा है और वो सो रहा है, नींद में है। आप बताएं वो गाड़ी कहाँ जाएगी, उसका एंड क्या होगा, क्यों ऐसा है? मौला अली हैरान हो रहे हैं। इज़ा कुंता फी अदबार, अदबार और इकबाल, ये दो बातें ना, इसके दो तरह से इसकी इंटरप्रिटेशन की गई है, तफसीर की गई है। एक ये कि हम जिस दुनिया में हैं, उम्र जो हमारी गुजर रही है, ये उम्र की तरफ हम पीट कर रहे हैं। इदबार कहते हैं पीट करना, इकबाल कहते हैं उसकी तरफ रुख करना, दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है, इदबार व इकबाल। ठीक है, हदीस में बहुत इस्तेमाल हुआ है, इट्स अ वेरी हैवी एंड वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड्स जिसको हमने अपने वोकैबुलरी में इंशाल्लाह ऐड करना है। हमने बड़े अल्फाज से दोस्ती की, अगर जिंदगी रही तो हमने पूरा नहजुल बलागा मिलके ख़त्म करना है ना इंशाल्लाह। इसलिए इन अल्फाज की कद्र कीमत को जाने, इनको बार बार हमने कुरान में हदीस में पढ़ना है, इदबार इकबाल। अच्छा जी, जैसे जैसे हम इस दुनिया में आते हैं ना, जैसी हमारी बर्थ होती है, तो मसलन अगर हमारी उम्र 100 ईयर्स की है, अल्लाह करे इंशाअल्लाह के बाद बरकत 100 ईयर्स हो, तो 36,400 डेज हमारी ज़िंदगी में है। हर डे हर दिन जो गुजरता है हम मौत के करीब हो रहे हैं, ये तो सबको पता है। ठीक है ना, यानी हम हमारी उम्र असल में कम हो रही होती है, घट रही होती है, रिड्यूस हो रही होती है, लेकिन वी आर थिंकिंग वाओ, यू नो, मैं एजिट हो रही हूँ, मैं बड़ी हो रही हूँ, जबकि मैं छोटी हो रही हूँ। बड़ों के लिए बड़ी अच्छी बात है कि हम बहुत यंग होते जा रहे हैं, छोटे होते जा रहे हैं। तो हम इतबार और इकबाल में, यानी यहाँ से हम जो है वो अपनी उम्र को कम कर रहे हैं, यानी वी आर मूविंग या अहेड, और वहाँ से मौत भी हमारे तरफ आ रहा है, डेथ भी हमें वेलकम करने आ रहा है। सो वी बोथ आर मूविंग एक ही स्ट्रीट से, एक ही जगह, और हमने मिलना है, यकीनन मिलना है। तो इस तरीके से जैसे इतना ये अहम है ये मौत का टॉपिक कि मौला अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने बार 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 हमें याद दिलाया है, बी अवेयर ऑफ योर यू नो फ्यूचर, योर डेस्टिनेशन। व्हाई? बिकॉज ही नोज, ही इज़ आवर फादर, आवर सोल फादर। उन्हें पता है कि हम कितने गाफिल, जाहिल, सुस्त, मस्त, मलंग, यू नो, जुल्मत में रहते हैं। तो बार बार ये लाइट हमें दिखा रहे हैं कि उठो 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 उठो, ऐसा ना उस ड्राइवर की तरह ना, उस मुसाफिर की तरह ना, जो एकदम से डहा करके जब जागे तो पता चले ले
कहां मैं गिर गया हूं, बदबख्त हो गया हूं। ये जिंदगी उस बर्फ की तरह है, उस आइस की तरह है जो कि मेल्ट होती जा रही है, मेल्ट होती जा रही है। ये वो किताब है जिसके पेज, इतने सारे पेज हमने पलटा दिए, अब ना जाने कितने पेज बाकी, पता भी नहीं है कितनी पेज की है। अच्छा, यही मैसेज आपको लेटर नंबर 27 में भी मिलेगा, लेटर नंबर 31 में भी मिलेगा, हिकमत नंबर 64 में भी मिलेगा, बहुत सी जगहों पर है। ये मैंने दो तीन आपको बताया, मसलन खत नंबर 27 में, 27 नंबर में आपने इतना प्यारा कहा है, मौला अमीरुल मोमिनीन ने नज़ुल बलागा में कहा है, अंतुम तुरदाउल मौत, मौत ने तुम्हें शिकार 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 कर रहा है तुम्हारा। देखिए वर्डिंग तुरदा, इन अकम तुम लहू अखदकुम, अगर तुम खड़े रहोगे तो आके तुम्हें पकड़ लेगा, वो इन फरर तुम इनकुम अदरककुम, अगर तुम भागेगो तो आके पीछे से तुम्हें पकड़ेगा, यू नो डाउट अबाउट इट। और फिर कहा हुआ अलजम लकुम मिन ज़िल्लकुम, तुम्हारे साए से भी ज्यादा तुम्हारे पीछे है और तुमसे अलग हो ही नहीं रहा। और फिर कहा अलमौत माकूदुन बेनवासीकुम, तुम्हारे पेशानियों पर इसकी मोहर, इसका स्टैंप लग चुका है, नो डाउट अबाउट इट। तो क्यों जो चीज इतनी यकीनी उसके लिए तैयारी नहीं कर रहे? वह दुनिया थुत हुआ मिन खल्फिकुम, दुनिया जो है वो लपेट ली जा रही है, जितना वक्त खत्म हो गया वो जैसे ये हमारी बुक के बस ये जैसे आप रोल करते हो बस इतना सा रह गया खत्म, कभी भी इसको पूरा के पूरा पलटा सकते हैं। या हिकमत नंबर 64 में भी इतना प्यारा कहा है अहलु दुनिया करक बिन युसारो बिहिम वहुम नियाम, दुनिया वाले जिन्होंने मौत को याद नहीं रखा, वो क्या है, वो उस राकिब की तरह है, उस सवारी की तरह है, उस मुसाफिर की तरह है जिन्हें युसारो बिहिम ले जाया जा, खुद नहीं जा रहे कोई और लेके जा रहा है, क्योंकि खुद तो वो गाफिल है, वो सो रहा है, वो स्टेयरिंग खुद ब खुद कहीं जा रही है, वह हम नियाम और वो सो रहे हैं। देखिए बिल्कुल यही मिसाल मौला अमीरुल मोमिनीन ने हिकमत शॉर्ट सेइंग नंबर 64 में भी फरमाया, वअलम या बुनैया इन्ना मन कानत मतियतुहु लैल व नहार, वो मरकब जिस पर हम सवार है वो क्या है, कहते वो मरकब लैल व नहार है, वो राइड वो गाड़ी जिस पर हम सवार हैं वो क्या है, वो दिन और रात है, डे एंड नाइट है, यही सब कुछ है हमारी जिंदगी का सबसे ज्यादा अहम जो है वो इसी वक्त को कहा जाता है। मसलन आप सोचें कि मिसाल, एक छोटी सी मिसाल कि सबको अगर आप $10,000 दें और कहें इस मॉल में जाओ और शॉपिंग करो, और कुछ बहुत अच्छा शॉप कर रहे हैं और कुछ ऐसे ही बैठे हुए हैं, और जितनी देर शॉपिंग करेंगे बस पैसा लोग, उसके बाद फिर वो नहीं मिलेगा और कुछ सोते रह जाएं, ख़त्म, उठेंगे तो सब ने इतना कुछ किया होगा और उसने कुछ भी नहीं किया होगा, अपने आप को तबाह किया होगा। हम सब इस दुनिया में कुछ दिन लेकर आए हैं और इन दिनों को हम किस तरह से इस्तेमाल करते ये हमारे हाथ में। शायर ने क्या खूब कहा, सरमाए ज़िकफ रफ़्त व तिजारत न नमूदीम, जुज हसरत व अंदूह मताई न खरीदीम, जिंदगी ख़त्म हो गई और ये सरमाया जो हमें दिया गया था ये शब व रोज़ का, हमने इससे कोई तिजारत नहीं किया, कुछ नहीं खरीदा सिवाय हसरत के, गम के, रिग्रेट के, निदामत के। और फिर जब हम मरेंगे तो ये आवाज बार बार आएगी, इन्नल मौता हक्कुन, मैयत को तलकीन की जाती है ना, जब वो मर जाता है उसको हिला हिला के कहते हैं हे हे ए मरहूम ए मैयत, मौत हक है, कयामत हक है। तो इस जुमले को बार बार हम अभी क्यों ना तलकीन कर लें। और एक और माना इस हसीन सी इबारत का, हिकमत नंबर 29 का ये है कि तुम क्योंकि अपनी आरज़ुओं और अपने डिज़ायर्स की वजह से मौत से तुमने पीठ कर दिया है, यू नो बैक कर दिया है, मौत को तुम वेलकम नहीं कर रहे हो, इसलिए जो है वो मौत बहुत जल्दी तुम्हारी तरफ आ रही है, क्योंकि जो जो अच्छे आमाल नहीं करते मौत जल्दी उनके पास आती। फमा असरअल मुल्तका, कितना सरीह कितना फास्ट है उनकी मुलाकात, किन की मुलाकात, जो कि मौत का इस्तकबाल नहीं करते, तैयारी नहीं करते, यानी ऐसे काम कर रहे हैं जिसकी वजह से मौत जल्दी आती है,
जैसे दुनिया में जो जो डिजायर्स के पीछे फिर रहे होते हैं, बाकायदा हदीस में है अल हम्मो निस्फुल हिरम, ये जो हम्मो गम है कि हाई ये चाहिए वो चाहिए, उसके पास है मेरे पास नहीं है। आप देखें बहुत सी दुनियावी जिंदगियों में मुझे लोग खुद बताते हैं, खुद तंग आए हुए होते हैं और कहते हैं कि आई डोंट नो हम क्या करें, कैसे इस दलदल से निकले, पता नहीं बस जब सब इतना कुछ खरीदे तो हमें भी दिल चाहता है ज़रूरत हो या ना हो हम खरीदते चले जाते हैं और उसके लिए तैयारी करते चले जाते हैं। कहते हैं यही गम, ये जो गम है, ये लेना ये करना है वो करना, सबके पास ये, मेरे पास ये होना चाहिए, उसके फलां के बच्चे फलां स्कूल में जा रहे हैं मेरे बच्चे भी इस स्कूल में जाए, और ब्ला ब्ला जो भी हम कंपैरिजन कर रहे होते हैं ये इंसान को ओल्ड बूढ़ा बना देती है, थका देती है। और जिसके पास ऐसी आरज़ू हैं वो अच्छे अमाल से दूर रहता है, वो दुआ कम करता है, कुरान कम पढ़ता है, सिला रहम कम करता है, दिखावे में आकर जो है वो पाकी और तहारत का कम ख्याल रखता है, क्योंकि बाकायदा हदीस में है जो तहारत का ज़्यादा ख्याल न रखे उसकी उम्र जो है वो कम हो जाती है। और हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि ला यज़ीदु फिल उम्र इल्ला अल बिर, उम्र में इजाफा नहीं होता मगर बिर के जरिए, मगर नेकी के जरिए। और फिर हिकमत नंबर 334 में भी बड़ा प्यारा पैगाम है, लौ रअ अल अब्द अल अजल व मसीरहु लअबगज़न अल अमल व गुरूरहु। क्या प्यारा फरमाया कि जिस शख्स ने अजल को, अपनी डिस्टिनेशन को, मौत को बिल्कुल सामने फोकस करके रखा हो तो उसको जो जो ये जो दुनियावी डिज़ायर्स हैं ये बहुत ही उससे उसको नफरत हो जाती है। वही जब हमने ज़ोद में भी पढ़ा तकरीबन कितना अहम है कि मौला बार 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 इन चीज़ों की तरफ हमारी तवज्जो दिला रहे हैं कि ओनली गुड डीड्स कैन इंक्रीज द लाइफ स्पैन, या हमारी ज़िंदगी गुड डीड्स से बढ़ सकती है। और ओनली द वन हु थिंक्स अबाउट द डेथ या डज द गुड डीड, जो जितना ज्यादा मौत के बारे में सोचता है वो ज्यादा नेकियां करता है। तो नेकी और मौत, नेकी और हयात का बहुत ही अजीब सा कनेक्शन है। अब चलते हैं हम लोग आखिरी हिकमत की जानिब, आज की आखिरी हिकमत, और इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो हम फिर कंटिन्यू रखेंगे और ख़त्म करना है हमने, लेकिन हमने कोशिश ये करनी है कि इंशाअल्लाह 100 से ज़्यादा हिकमतें रमज़ान मुबारक से पहले पहले हम कर दें, ये हमारा टारगेट है। इंशाअल्लाह शायद हम इससे भी ज़्यादा कर सकें इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। तो हिकमत नंबर 30, इतना प्यारा एक अजीब सी हिकमत है जिसके लिए अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने कसम खाई है, अल हज़र रिपीट किया है। देखिए इसका जो मैसेज है इतना अहम है कि नंबर वन द वे इमाम इज स्टार्टिंग इज सो फैसिनेटिंग, वेरी वेरी यूनिक। अल हज़र हे जागो, दो बार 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 कह रहे हैं अल हज़र देन फवल्लाह कसम है इसमें जल्ल जलाला, सबसे अहम कसम अल्लाह के नाम के साथ की जो कसम होती है, फवल्लाह लकद सतर हत्ता का अन्नहू कद गफर। जरा रिपीट करें, क्या राइम है इसमें, लकद सतर हत्ता का अन्नहू कद गफर। अच्छा हम डरे नहीं अरबी से, आप पढ़ें, रिकॉर्ड करें, उसको बार बार सुनें, खुद ब खुद आपकी ज़बान पे आना शुरू हो जाएगा। आप अपने बच्चों को, आप कार्ड्स, आप मैसेजेस, आप बातें करो, हदीसी बातें करो। यहाँ एक जर्मन लेडी है कौम में, फातमा आंटी, वंडरफुल लेडी, आप जब कौम आए इंशाल्लाह तो ज़रूर मुलाकात कीजिएगा। शी टॉक्स विद अहादीस और नहजुल बलागा से बहुत बोलती है, ऑल्दो उनकी अरबी नहीं अच्छी बिकॉज शी इज़ प्योरली जर्मन सो शी डोज द ट्रांसलेशन ओनली, लेकिन हर बात पे एक हदीस। आज से 20 साल पहले मैंने उनसे कहा था, यू आर माई हदीसी आंटी जान, यू नो आप हदीसी आंटी हो, जब देखो इतनी प्यारी प्यारी हदीस, बड़े यू नो शी ऑलवेज सेज दिस इज माई जर्मन माइंड, भी कहती है कि मैं ये करती हूँ और फिर बाद में एक हदीस भी सुना देती है, बड़ी मज़े की बातें करती है। तो यहाँ पर अल हज़र फवल्लाह लकद सतर हत्ता कअन्नहू कद गफर में क्या मैसेज देना चाह रहे हैं मेरे आका, मेरे मौला ये कहना चाह रहे हैं कि बेवकूफ़ ना बनो, पता है हिल्म इलाही तुझे मगरूर ना कर दे,
मौला अमीरुल मोमिनीन अल्लाह के बारे में खबर दे रहे हैं, मौला अली को सूरह तौहीद से इतनी मोहब्बत, इतनी मोहब्बत, इतनी ज्यादा मोहब्बत तिबारे ला, हमारे दिलों में भी सूरह तौहीद, सूरह कुल हुवल्लाहु अहद, अहद की मोहब्बत यू नो गुट गुट के क्या कहते हैं भर भर के डाल दे। जहाँ जब मौका मिले आप सूरह तौहीद की तिलावत करें। कहते ना जनाबे साद बिन माद के जनाजे पर इतने ज्यादा फरिश्ते आए थे कि जगह नहीं थी, तो कहा क्या करता था साद, कहा इसके वो जब उसको जहाँ मौका मिलता वो सूरह तौहीद को इश्क और मोहब्बत के साथ पढ़ता और इसको सीखे कैसे प्यार करें सूरह तौहीद से, इसमें है क्या, क्या पैगाम है जो हमें बहुत ज़्यादा फैसिनेट करे। तो इमाम अली अलैहिस्सलाम तौहीद अल्लाह रब रब के हिल्म करम का अंदाज़ा मौला अली को और आप फरमा रहे कि अल्लाह की सत्तारियत से गलत फ़ायदा ना उठाओ। ऐसी ज़बरदस्त परवरदिगार आलम सत्तारियत कर रहा है कि गोया हम समझते हैं कि वो गफ्फारियत से काम ले रहा है, यानी खुदा की परवरदिगार आलम के खास बहुत खास लुत्फ इलाही इतना हसीन है कि इतने हसीन अंदाज से इतना प्यारा उसने पर्दा हमारे गंदे से गुनाहों पे डाला हुआ है कि हम खुद भी भूल जाते हैं कि हम गुनाहगार हैं। अंदाजा हुआ, यानी वो पर्दा इतना प्यारा है, वो सत्तारियत इतनी हसीन है कि हम समझते हैं कि कोई गुनाह है ही नहीं, वो धुल चुका, पाक हो चुका, वो पाक नहीं हुआ, वो पीछे है, ऊपर अल्लाह ने इसको छुपा दिया है। दूसरे तो दूर की बात, हमें खुद नहीं याद रहता, हम खुद ही भूल जाते हैं। लेकिन ये सारे नखरे, ये सारे मज़े, ये सारी सत्तारियत जो है वो सिर्फ दुनिया में है, आखिरत में नहीं है। दुनिया में परवरदिगार आलम इतनी इज्जत दे रहा है, आखिरत के बारे में आप ज़रूर मुनाजात शाबानिया का वो पैराग्राफ पढ़िएगा, सबूर जान ने उसको पूरा लिखा है, नोट्स में मौजूद है, आप तक पहुंच गए होंगे, आप लोग इंजॉय कर रहे होंगे। उसमें क्या है कि परवरदिगारा क़यामत के दिन मुझे सब के सामने ला तफ़ज़हनी यौमल क़यामा अला रुऊसिल अशहाद, दुनिया में तो सत्तारियत करता रहा है ना, मेरे गुनाहों को छुपाता रहा है, तो आखिरत में मुझे इसकी और ज़्यादा ज़रूरत है, सबके सामने मुझे शर्मिंदा न करना। ये ज़हनी अज़ियत भी होगी इंसान को, कितनी रूहानी अज़ियत दुख होगा कि सबके सामने आपके अयूब को आयां कर दिया जाए। तो ये नखरे, ये पर्दा जो है वो सिर्फ दुनिया में है, आखिरत के बारे में है यौमा तुबलस सराइर, उस दिन सारे सीक्रेट्स जो है वो अवेल हो जाएंगे। फिर वहाँ पर भी एक सत्तारियत का बड़ा प्यारा सा एक निज़ाम है उनके लिए जो दुनिया में दूसरों की बुराइयों को छुपाते रहे, उनके लिए खास स्पेशल प्रोटोकॉल वहाँ पर भी मौजूद है। रहमत इलाही ख़त्म नहीं होती, बड़ी अजीब अजीब हदीस से उनके बारे में आमतौर पर बयान नहीं किया जाता। अगर आप मेरे साथ थे मेरे कुछ प्रोग्राम्स पर, तो वहाँ मैंने कुछ ऐसी बड़ी यूनिक अहादीस बताई है कि परवरदिगार आलम कैसी अजीब अजीब डीलिंग वहाँ पर भी करता है। इमाम जवाद अलैहिस्सलाम से किसी ने पूछा कि अपना रसूल अल्लाह कोई एक ऐसी हदीस आप सुनाएं जिसको तमाम आइमा आपके आबाओ अजदाद सबने सुनाई, यानी आपने भी, आपके बाबा ने भी, आपके दादा ने भी, आपके परदादा ने भी, यहां तक कि रसूल अल्लाह ने भी सुनाई हो, क्या मजे की बात है। हम भी इंशाअल्लाह जब हमारे जमाने के मेहरबान इमाम जाहिर होंगे हमारे सामने, ज़ुहूर फरमाएंगे, तो हम भी ऐसे सवालात करेंगे इंशाअल्लाह। तो इमाम जवाद अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ये हदीस हर मासूम ने फरमाई कि लो तका शफ्तुम मा तदा फंतुम, अगर बुराइयाँ, अगर हमारे अंदर जो अयूब है वो कश्फ हो जाए, उससे पर्दा हट जाए, तो कोई किसी दूसरे को दफन ना करें, यानी पसंद ही ना आए हमें, ये जो हम इतने इश्क और मोहब्बत से गुस्ल देते हैं, दुआएं करते हैं, नमाज मैयत पढ़ते हैं और दफन करते हैं, ये सारा परवरदिगार आलम की सत्तारियत की वजह से, सत्तारियत की वजह से एक दूसरे पर हम एतमाद करते हैं, एतमाद की वजह से ही माशरा चल रहा है, वरना माशरा तबाह हो जाए। हमारे हर छोटी छोटी कामयाबियों में सत्तारियत इलाही का इतना बड़ा दखल है। हमने कभी इस पर अलग से एक सजदे शुक्र किया है कि या सत्तार हो, या सत्तार हो, या सत्तार, या जब्बार, कैसे तू जुबरान कर रहा है, कैसे तू क्या क्या करिश्मे कर रहा है और हमें एहसास भी नहीं है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की ये हदीस तो मैं सुनाए बगैर नहीं जा सकती,
इतनी खूबसूरत, इतनी प्यारी है कि मा मिन अब्दिन इल्ला हुवा अलैहि अरबऊन जुन्ना हत्ता यअमल अरबईन कबीरा। परवरदिगार आलम का निज़ाम सत्तारियत का इतना प्यारा क्या है कि कोई बंदा नहीं मगर ये कि अल्लाह ने उसके लिए 40 शील्ड्स, 40 जो है वो सिपर बना रखे हैं, 40 प्रोटेक्टर्स उसके हैं, 40 प्रोटेक्टर्स उसके मुहाफिज, उसके गार्ड्स हैं। और यहाँ तक कि वो 40 गुनाहाने कबीरा करे, एक गुनाह कबीरा करता है तो एक गार्ड ख़त्म हो जाता है, एक शील्ड फट जाता है, दूसरा गुनाह कबीरा करता है तो दूसरा, तीसरा तो तीसरा, यहाँ तक कि अगर 40 करे तो 40 के 40 वो गार्ड्स और वो जुन्ना और वो शील्ड जो है वो तबाह हो जाते हैं, वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। फिर भी परवरदिगार आलम कहता है इतना बुरा बंदा है लेकिन इसके बावजूद क्या करो, फरिश्तों से कहते हैं मेरे फरिश्ते इस पर अपने जनाह, अपने परों, अपने विंग्स के ज़रिए इसकी सत्तारियत करो, इसकी हिफाजत करो, इसकी बुराइयों को आम ना होने दो, इसको बेआबरू ना करो। मलाइका अपने परों से उसे छुपाते हैं लेकिन फिर भी वो और बुराई करता है, एक और बुराई, इतनी बुराई करता है कि वो मलाइका भी तंग आ जाते हैं और कहते हैं या रब आदा अब्दु, ये कैसा तेरा बंदा है, हमें अब शर्म आती है, खुदा ना करे हम उस लेवल तक पहुंच जाए कि फरिश्ते आखिर में तंग आकर परवरदिगार आलम से शिकायत करें। तो वहाँ रब कहता है अपने परों को हटा दो, अपने विंग्स को हटा दो, अब कुछ सत्तारियत का इतना उसके ऊपर नहीं होता। तो कहते हैं ऐसा शख्स फिर अहले बैत से उसकी मोहब्बत कम होनी शुरू हो जाती है। ये बहुत ख़तरनाक है, आजकल बहुत सी ऐसी शादियाँ हो रही है कि कोई भी हो अहले बैत की ज़रा सी मोहब्बत ना उनके दिल में तो क्या हुआ, हम मैं उसके साथ, वो मेरा शरीक हयात बन जाएगा, उससे मैं औलाद भी पैदा कर लूँगी, जिसको ज़र्रा बराबर मोहब्बत नहीं है मौला अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम से, ये कहाँ से आया, ये कितनी बेशर्मी, बेगैरती और बेमारफती है। देखिए मैं बहुत हैरान हुई इस पार्ट को सुन के कि जब फरिश्ते अपने विंग्स को उस बंदे के ऊपर से हटा देते हैं तो उसका कनेक्शन अहले बैत से ठंडा थोड़ा सा और आहिस्ता आहिस्ता वो दूर हो जाता है, वो मोहब्बत चली जाती है। बारेला हमें ऐसे ख़तरनाक अलार्मिंग सिचुएशन से दूर रखना या रब या रब या रब, हमारे जवानों की ईमान की हिफाजत करना या रब या रब या रब, मोहब्बत अहले बैत दिल में रासिख रखना ए परवरदिगार आलम। और फिर ये हदीस आखिरी में आज सुनाती जाऊँ, उससे ज़्यादा मैं आपका वक्त नहीं लेती, कि हदीस में कि मन ग़ज़ब अलैक मिन इख़वानिक सलाथ मर्रात फ़लम यक़ुल मिनक शैअन शर्रा फ़त्तख़िज़ लिनफ़सिक सिद्दीक़ा। हदीस है कि आपने अगर किसी शख्स को 3 मरतबा नाराज़ किया और इसके बावजूद उसने आपके ख़िलाफ़ कुछ नहीं कहा, आपकी बुराई नहीं की, तो कहा उसको अपना दोस्त बना लो। आपने उसको नाराज़ किया 1 मरतबा लेकिन उसने आपकी पीठ पीछे बुराइयां नहीं की, आपके साथ उसी तरह मिलता रहा। दूसरी दफ़ा नाराज़ किया, गज़बनाक किया लेकिन वो फिर नहीं बदला, वो उसी तरह प्यार करता रहा। तीसरी दफ़ा नाराज़ किया फिर भी वो वैसे की वैसी रहा, आपको ये है पक्का मेरा दोस्त। अब आप मुझे बताएं कि वो परवरदिगार आलम, वो रहमान, वो रहीम, जिसे हम दिन में कई बार नाराज़ करते हैं, गज़बनाक करते हैं लेकिन वो फिर भी हमें बुलाता है बुलाता है, उसकी सत्तारियत से हम गलत फ़ायदा ना उठाएं, उसको गफ़ारियत ना समझें और अलहज़र अलहज़र और यौम क़यामत के अज़ाब से, अल्लाह के गज़ब से बचें और खौफ का लिबास पहन कर अल्लाह से मोहब्बत करें ताकि तक्वा के साथ ज़िंदगी बसर हो बहक़ इमामुल मुत्तकीन अलैहिस्सलाम। बारे इलाहा परवरदिगारा हमारी इस इबादतों को हमारे नाम अमाल में क़यामत तक महफूज रखना और इन तमाम उलूम को नूर बनाकर हमारे अमल, किरदार, अफकार, सोच और कुलूब में मुनव्वर फरमा। परवरदिगारा हुमा खाला जान सबूर जान और तमाम मोमिनात जिनकी वजह से और इंसान जिनकी वजह से जो है ये बेहतरीन अमल इस अंदाज से इबादत हम सब मिलके कर रहे हैं और करते रहेंगे इंशाअल्लाह, परवरदिगार आलम उनको खासुल खास वो रिज़्क वो नेमत वो इनायत वो लुत्फ वो नज़र दे जो अपने ख़ास बंदों पर करता है। या रब इमाम आस्र इमाम ज़माना को
इसने ज़ुहूर इनायत फरमा आप सब की नियाबत में करीम अहले बैत की ज़ियारत करना मुझ पर फ़र्ज़ है और मैं बहुत दुआएं, बहुत इल्तिजा, बहुत तवस्सुल करके ये इबादत करती हूँ ताकि ये बातें इंशाअल्लाह आपके दिल पर बैठे और मैं भी इस पर अमल करूँ। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू।